एक छोटी सी झोंपड़ी में एक बीमार कुत्ता अपने पुराने पलंग पर पड़ा था। उसके पास उसका छोटा बेटा बैठा था, हाथ में पानी का ग्लास लिए। बेटा बड़े प्यार से बोला, पापा, दवाई ले लो, आप ठीक हो जाओगे। बीमार कुत्ता हल्का सा मुस्कुराया, आंखों में आंसू थे, खुशी के, दर्द के। बाहर हवा तेज चल रही थी, पर उस झोंपड़ी के अंदर सिर्फ एक चीज थी, मोहब्बत। छोटा बेटा पूरी रात पापा के पास बैठा रहा, उनका हाथ पकड़े। सुबह सूरज निकला और पापा की तबीयत थोड़ी बेहतर लगने लगी। बेटा मुस्कुराया, देखा पापा, मैंने कहा था सब ठीक हो जाएगा।